40 प्लस जा रहे हैं, ठीक है। 40 प्लस में बात कैसे हो रहा है कैसे नहीं हो रहा है वो सब आप लोग बताओ प्लीज़ भाई, ठीक है। पानी पूरी वगैरह सब खाएगा, इसीलिए भाई थोड़ा धीरे धीरे ही चल रहे हैं। देखते हैं पानी पूरी कहाँ तक मिलेगा। सो हे गाइस, गुड इवनिंग, वेलकम बैक टू द अनदर एपिसोड गाइस। जैसे कि पता है आप लोगों को, पिछले दिन में जो देसी जुगाड़ लगाए थे हेलमेट में, ठीक है, उसको हम वीडियो बना के दिखा नहीं पाए थे चला के, ठीक है। इसलिए गाइस आज हम जा रहे हैं। कोई नहीं भाई, चलो चलते हैं रोड पे और मिलते हैं गाइस। फुल तबाही होने वाला है गाइस, तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, जैसे कि आप लोगों को पता है, पिछले वीडियो में हम बताए थे कि मेरा जो मजनू है ना, इससे हम ड्राइव करके देखेंगे। जो मेरा देसी जुगाड़ लगाए थे हम, उसको लेके फिर गाइस आगे हैं आज रोड पे बनाने के लिए वीडियो। आप लोग बताओ गाइस कैसे आ रहे हैं। मेरा हिसाब से भाई तो कैसे पता नहीं चल रहा ना मुझे, कैसे आ रहा है कैसे नहीं आ रहा, मुझे कुछ पता नहीं चल रहा है। आप लोग कमेंट में बताओ भाई कि कैसे आ रहा है। और गाइस चलो देखते हैं। सोहेल बोल रहा है कि जो पानी पूरी वगैरह सोहेल खाएगा, इसीलिए भाई थोड़ा धीरे धीरे ही चल रहे हैं। देखते हैं पानी पूरी कहाँ तक मिलेगा। अभी नॉर्मल से जा रहे हैं ना, नॉर्मल से में मेरा बात वगैरह कैसे रिकॉर्ड हो रहा है आप लोग बताओ प्लीज़ यार, ठीक है। और थोड़ा तेज़ चला के भी देखेंगे, थोड़ा तेज़ में और भी क्या कुछ होता है। मेरा हिसाब से भाई तो अभी करीब के भाई देख यहाँ पे देख ही पा रहे हो आप लोग भाई, 40 प्लस जा रहे हैं, ठीक है। 40 प्लस में बात कैसे हो रहा है कैसे नहीं हो रहा है वो सब आप लोग बताओ प्लीज़ भाई, ठीक है। तो चलो चलते हैं आगे। गाइस अभी नीचे कर लिए हैं शीशा और देखते हैं कैसे रिकॉर्ड हो रहा है बात वगैरह। आप लोग गाइस बताना कि कैसे रिकॉर्ड हो रहा है बात, ठीक है। अभी भाई ज़्यादा तेज़ नहीं जाएंगे भाई, ज़्यादा तेज़ जाएंगे तो फिर से भाई मेरा बात वगैरह जो होता है पूरा बढ़ सकता है मेरा हिसाब से। पर इसके लिए हम थोड़ा बहुत देसी जुगाड़ लगा लिए हैं थे कि ढंग से थोड़ा बहुत बात वगैरह रिकॉर्ड हो पाए, इसलिए। चलो गाइस देखते हैं, थोड़ा भगा के देखते हैं कैसे रिकॉर्ड होता है बात। अभी 50, अभी देखो करीब के भाई 50 जा रहे थे, तो थोड़ा खींचते हैं फिर देखते हैं क्या होता है। भाई अभी 70 के स्पीड जा रहे हैं, ठीक है। 70 के स्पीड में कैसे हो रहा है लोग बताओ भाई, 70 के स्पीड में बात हो रहा है कैसे रिकॉर्ड होता है भाई, आप लोग बताओ प्लीज़ यार। अच्छा आ रहा है तो आप लोग बताओ, ठीक है। नहीं आ रहा है तो भी बताना आप लोग। मेरा हिसाब से भाई तो ठीक ठाक से आ ही रहा होगा भाई। विंडोज को इतना प्रॉब्लम के लिए भाई क्या करो भाई कि जो मेरा बात थोड़ा बहुत ढंग से रिकॉर्ड हो पाए। छोटा सा कोशिश किए हैं, अगर भी नहीं भी होगा तो कोई दिक्कत नहीं भाई। गाइस इसको चेक करो भाई, इसको चेक करो। बोलते हैं भाई इसको न्यू टाउन गाइस। यहाँ पे देखने में कितना बढ़िया लग रहा है भाई, देखो अंदर में पार्क वगैरह है। यहाँ पे जो दिख रहा है ना, जो कलर वगैरह हुआ है, वो भी मेरा हिसाब से वो तो कोई किराए पे देने वाला रूम। इस साइड में जो सामने दिख रहा है ना ऊपर वाला, वो भाई कुछ मॉल वगैरह होने वाला है। वो वाला मॉल तो होगा, मैं सुने थे गाइस मॉल होने वाला है। कोई नहीं भाई, गाइस मैं वीडियो बनाता हूँ भाई, एक ही प्रॉब्लम हो जाता है भाई, उसी से मैं रुक जाता हूँ भाई। आप लोग भाई मुझे सपोर्ट करो गाइस, क्या करने से मेरा नॉइज़ प्रॉब्लम। मेरा हिसाब से तो भाई अभी जो बात वगैरह बोल रहा हूँ ना, 40, 50, 60 स्पीड में मतलब नॉर्मल से जो बात वगैरह बोल रहा हूँ सब तो ढंग से रिकॉर्ड हो जाएगा भाई। मेरा हिसाब से ढंग से रिकॉर्ड होगा। जब मैं जा रहा हूँ भाई 70 का ज़्यादा 70 प्लस कर दे रहे ना, तब जाके मेरा बात वगैरह पूरा फट जा रहा है। तब अभी तो ढंग से रिकॉर्ड हो जाए मेरा हिसाब से। गाइस थोड़ा खींच के देखते हैं कि क्या सीन क्या होता है। चलो हाँ भाई, मैं जब भी भाई क्या बताऊँ, जब भी 70 क्रॉस कर रहा हूँ ना, तभी मेरा बात वगैरह पूरा खत्म हो जा रहा है भाई, पूरा वेस्ट चल जा रहा है बात वगैरह। जो बोल रहा हूँ ना पूरा फट जा रहा है ना, पूरा क्या बताओ भाई। जो भी है
इस हेलमेट को चेंज करना होगा मेरा हिसाब से। जो भावना का माइक लिए है ना भाई, सबका हेलमेट में भाई ठीक से वर्क कर रहे हैं, मेरा ही नहीं कर रहा है। क्योंकि भाई मेरा जो हेलमेट है ना, वो हेलमेट थोड़ा अलग टाइप का हेलमेट है, उसी को मेरा हेलमेट से कोई बात वगैरह कुछ ढंग से रिकॉर्ड नहीं हो रहा है। दूसरा हेलमेट लेना पड़ेगा, फिर देखते हैं दूसरा हेलमेट में क्या होता है। गाइस पिछले वीडियो में हम दिखाए थे ना जोकर का हेलमेट, वो भी भाई उसी में थोड़ा बहुत ढंग से रिकॉर्ड हो रहा है भाई। उसमें तो भाई पूरा प्रॉपर क्लियरली आएगा भाई। उसका ऐसे नहीं 6,000 ऐसे कुछ दाम था उसका, 5,000 समथिंग कुछ ऐसे दाम है गाइस। सो क्या बताऊं भाई, इतना बकवास वीडियो रिकॉर्ड हुआ है ना, बहुत ही बकवास वीडियो रिकॉर्ड हुआ है गाइस। क्योंकि भाई क्या बताऊं, 45-50 तक जा रहे हैं ना, तो भाई तब थोड़ा वो तब सही से आ रहा है, ठीक है। उसके बाद भाई पूरा फट जा रहा है मेरा आवाज वगैरह पूरा। क्या बताऊं, जो हेलमेट के देसी जुगाड़ लगाए थे ना, पूरा बकवास हो जा रहा है गाइस। कोई नहीं भाई, इससे भी वो तगड़ा जुगाड़ लगाएंगे, क्योंकि भाई तो वीडियो कंटिन्यू करना ही पड़ेगा, ठीक है। चलो कोई नहीं, अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो बहुत ही तगड़ा वाला ही आने वाला है, ठीक है। उसके लिए भाई आप लोग सब्सक्राइब कर देना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।